फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ दो होम रेमेडी कोल्ड और कफ के लिए, जो कि मैं खुद बहुत यूज़ करती हूँ और बच्चों को भी देती हूँ। हम भी खुद पीते हैं क्योंकि मैं ज़्यादा जैसे ये सीज़न वगैरह चेंज होती है ना, तो सर्दी खांसी जैसे होती है, तो उसके लिए सबसे बेस्ट मुझे लगता है कि होम रेमेडी मैं पहले वो ट्राई करती हूँ। फिर अगर बहुत ज़्यादा हुआ, ठीक नहीं हुआ, तो जाके डॉक्टर कंसल्ट करते हैं। तो आज मैं वही जो मुझे बहुत पसंद है और रियली इफ़ेक्टिव है, तो उसको मैं आज आपके साथ दो होम रेमेडी शेयर करूँगी। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो दोस्तों, पहली वाली होम रेमेडी के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो अदरक की एक टुकड़ा और ये 4-5 लौंग चाहिए और ऐसे ही 5-6 काली मिर्च, साबुत काली मिर्च। और ये दोस्तों घर की ही सूखी हुई तुलसी पत्ती है, क्योंकि यहाँ पे वेदर कंडीशन थोड़ा कोल्ड है, तो उसमें तो जो पेड़ है तुलसी का पौधा जो, तो वो बचता नहीं, मैं इसको सुखा के ऐसे रख लेती हूँ। और अब सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छे से कूट लेंगे। ये देखिए, ये हो गया है, दरदरा सा ही चाहिए। फिर हम एक सॉसपैन में 1 कप पानी लेंगे और उसमें वो जो कुटी हुई इंग्रेडिएंट्स है उसमें डाल देंगे। और अभी उसको हम हाई में ही थोड़ा उबलने के लिए देंगे। एक उबाल आते ही उसको हम सीम कर देंगे। ये देखिए, एक उबाल आ चुका है, तो अभी हम उसको सीम करके थोड़ा पकाएंगे जब तक कि 1 कप आधी कप में ना हो जाए, तब तक पानी को हम सीम में पकाएंगे। ये देखिए दोस्तों, पानी पूरा 1 कप से आधी कप हो चुकी है, उसके कलर भी चेंज हो चुका है। अभी उसको हम छन्नी से छान लेंगे। तो ये देखिए, ये आधी कप बन गई है पूरा, और ये हमारी काढ़ा रेडी है। इसमें क्योंकि ये इसमें सब लौंग और काली मिर्च है तो तीखा होगा, तो बच्चों के लिए आप इसमें हनी डालेंगे। हनी के भी बहुत फ़ायदे होते हैं कफ और कोल्ड में, तो उसको हम 1 टेबलस्पून डाल के रेडी करेंगे। तो दोस्तों, ये दूसरी रेमेडी के लिए जो इंग्रेडिएंट्स चाहिए वो है आधी नींबू, और उसमें हम थोड़ा हनी डालेंगे। मैं इसको बोलती हूँ लेमन और हनी सिरप। इसको हम मिक्स करके 20 सेकंड के लिए थोड़ा वार्म करेंगे ताकि वो अच्छे से मिल जाए आपस में। और देखिए, रेडी हो गया हनी और लेमन। सारू ठीक लग रहा है इसका? ज़्यादा वो नहीं लग रहा है ना, तीखा नहीं लग रहा है ना, हनी डाला है इसलिए। तो देखिए फ्रेंड्स, बच्चे भी पी रहे हैं आराम से, कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि हनी डाला है ना, तो उसके लिए वो जो तीखापन है वो चला जाता है। तो आप लोग भी ट्राई कीजिएगा ज़रूर। मैंने दोनों ही दिया है, क्योंकि लास्ट वाला जो हनी और लेमन वाला जो सिरप है ना, वो तो थोड़ा सा ही बनाया था, तो थोड़ा सा एकदम, और उसका तो कुछ होम रेमेडी है, सब नेचुरल है, तो कोई साइड इफ़ेक्ट है नहीं, तो इसीलिए मैंने दे दिया है। आई होप कि ये वाला होम रेमेडी आपके लिए यूज़फुल होगा, और अगर यूज़फुल हुआ होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।